गुड मॉर्निंग, हेलो एवरीवन। हम फ्यूचर प्लेसमेंट से एक न्यू अपॉर्चुनिटी लेकर आ गए हैं दुबई का एक फायर एंड सेफ्टी कंपनी के लिए, पाइप फिटर पोजीशन के लिए, जिसमें आपका 6 इंच पाइप का नॉलेज होना चाहिए। और इसमें सैलरी रहेगा 1500 से 2000 का सैलरी रहेगा, प्लस 8 घंटा ड्यूटी है, प्लस ओवर टाइम भी है। इसमें आपको कंपनी एकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है। हम लोगों का 10 वीज़ा रेडी है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो नीचे दिया हुआ नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। थैंक यू।